मैं दिखाता हूँ तुझे। आप दिन का कितना कमा लेते हो वैसे? वैसे 2000 रुपए कमा लेते हैं। अरे खाइए भाभी, पहली बार आए हो आप हमारे ठेले पे। अरे जी अपने देवर की तरफ चलीजिए, प्यार है हमारा। रुको जरा, सबर करो। अच्छा पैसे कितने हुए? पैसे भौजाई से पैसे लेंगे, नरक में थोड़ी ना जाना है भौजाई जी। हमारा रिकॉर्ड है, आज तक इस मोहल्ले की किसी भी भाभी से पैसे नहीं लिए हैं। अरे नहीं, बच्चे बीवी आपके भी हो गए छोटे छोटे। अरे भौजाई जी उनको कितना भी दे लो, उनका नहीं भरता। अच्छा उनको कितना भी दे दीजिए नहीं भरता।